अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू पॉप अप लर्निंग। आज का जो हमारा वीडियो है उसका कोई लेसन नेम नहीं है, बट इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। इट्स द ब्रेडबोर्ड। आपके पास ये कार्ड है जो आपकी किट में शामिल है, ठीक है ना। इस कार्ड पे लिखा हुआ है यहाँ पे रोज ऑफ कनेक्टेड पॉइंट्स। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये रोज ऑफ कनेक्टेड पॉइंट्स हैं एंड कॉलम्स ऑफ कनेक्टेड पॉइंट्स। तो ये सारे कॉलम्स हैं जो आपस में कनेक्टेड हैं एंड दीज पॉइंट्स आर नॉट कनेक्टेड। अब दीज पॉइंट्स ये 5 यूं करके कनेक्टेड हैं, लेकिन ये यूं कनेक्टेड नहीं है, ठीक है। अब आपके लिए हमने क्या किया है, अब ये मैं हटा देता हूँ उधर से। नाउ दिस इज माई ब्रेडबोर्ड एंड फ्रॉम बिहाइंड इट लुक्स लाइक दिस हैज़ अ पीस ऑफ डबल साइडेड टेप बिहाइंड इट, ओके। आप इसको उतारते हैं और लगा सकते हैं। व्हाट आई हैव डन इज आई हैव कंप्लीटली रिमूव्ड इट, ठीक है। आई हैव कंप्लीटली रिमूव दिस वाइट स्टफ। इसको भी हटा दूंगा अगर मैं, एंड दिस इज माई अदर ब्रेडबोर्ड। So this is how it looks from behind, okay. So now if you see, and if I bring this card over here in front of you, so you can see very clearly, देख सकते हैं rows of connected points। तो ये हैं, ये rows हैं और ये क्या है, वो columns हैं ऊपर से नीचे तक जो connected है। जब मैं आपको बोलता हूँ कि नेगेटिव ग्राउंड यहाँ लगा दें आप, तो अगर आप उसको यहाँ पे एक जगह कनेक्ट करते हैं, ठीक है, तो नतीजा क्या निकलता है उसका कि दिस voltage is now available throughout this column like so। और देखने में कैसा लगता है, let's try and take one out। so there you go। अब ये जो हैं ये pins होती हैं, ठीक है। now these pins essentially जब हम कोई चीज़ इसमें कनेक्ट करते हैं, let's suppose for example an LED, so the LED goes into these pins like so, और वो स्लाइड इन करती है इसके, ठीक है। उसके यहाँ से पिन स्लाइड इन करती है और ये पिन्स उसको पकड़ लेती हैं and they are all kept inside this metal or the plastic housing, ठीक है। so there you go, breadboards for you।